Thanks for being with us. So now let's talk about the clash that happened between India and Pakistan at the World Cup yesterday. India thrashed Pakistan at the match with the men in blue, completely outplaying Sarfaraz Ahmed's team, staying unbeaten against their arch rivals in World Cup matches, making it 7-0. Considering fans across both countries were hooked to their TV sets all day, it comes as no surprise that Pakistani fans are extremely dejected. And now they are trolling their own team on social media. Several memes have gone viral in the last 24 hours, and this picture of their captain Sarfaraz Ahmed yawning has specially caught the attention of the fans. This happened at a time when Virat Kohli was at the crease, and as soon as Sarfaraz Ahmed was caught yawning, there was a four that went through the wicketkeeper and the first slip. And of course the commentators also could not stop themselves by saying that as he is yawning, there is a yawning gap in the field that the Indians are taking advantage of. There is also a yawning gap between the two teams, the men in green and the men in blue. मसले हो, इकोनॉमी स्ट्रगल कर रही हो, लोगों को रोटी पानी का मसला हो, उस मुल्क में जब आपको छोटी छोटी खुशियों की चीजें होती हैं, उनमें से क्रिकेट एक है। और इन्होंने आज इनकी वो क्रिकेट की खुशी ली। कसम वाली बात मैं आपको बताऊं, मुझे पता चला कल रात ये लोग बर्गर खाते रहे हैं, कल रात ये लोग पिज्जे खाते रहे हैं। इन्होंने क्रिकेट छुड़ाओ तो दंगल लड़वाओ, इनसे कहो दंगल लड़े, मतलब कोई फिटनेस कोई कुछ नहीं। यहाँ पे हम लोग इनसे इतनी उम्मीदें बना के बैठे हैं, तो इन्होंने बर्गर खवाओ, इन्होंने लैके चलो लाहौर, उत्थे पराठे खवाओ, कढ़ाइयां खवाओ, इन्होंने टेढ़े वड्डे खवाओ। ये क्या हो रहा है इधर? हम इतना टाइम पैसा सब कुछ लगा के आते हैं, कोई फिटनेस का ख्याल नहीं यार। भाई जज्बा सिंसियरिटी होती है ना जब, तो आपको पता होता है मैंने कितना खाना है, कितनी कैलोरीज अंदर लेके जानी, कितनी मैंने ट्रेनिंग करनी है। आप रात को आइसक्रीम खा रहे हो, मजाक हो रहा है। ਇਹਨਾਂ ਸਰ ਹੀਕੋ ਆਈਸਕ੍ਰੀਮ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਜੌਬ ਲਵਾ ਕੇ ਦਿਓ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲ ਜਾਲੀਆਂ ਨਾ ਸਾਈਕਲਾਂ ਲੈ ਦਿਓ। शीर शाह भी सुना पीते रहे। शीर शाह, गुलाब जामुन, देखिए करते हैं मोहब्बत, इनसे सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर। मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। 119 तक एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चली। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, ये हम यहाँ पे क्या करने आए हैं? मेरी बात, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं? हम इनको सपोर्ट करने आते हैं। सरफराज के बारे में क्या कहेंगे? वो फैसले जो सरफराज साहब नु कौन नींद दी गोलियां खान, वो पीछे बह गया। नहीं ऐसे नहीं। देखो रिस्पेक्ट के एलिमेंट में रह के अपने प्लेयर्स को हमने क्रिटिसाइज करना है, हमने उनको कोई डिस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म नहीं करनी। हमने उनको ने भी उसके पेट का कहा है। सरफराज का जो फैसले थे उन पे क्या कहेंगे? सरफराज ने धोखा दे दिया। सरफराज ने बेसिकली धोखा दे दिया, उससे बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन मेरे हिसाब से सरफराज साहब को लीडरशिप देखो को पता है की करना है, की नहीं करना, बैटिंग करनी, बॉलिंग करनी है, मौसम है की है। मेरे पास कोई अल्फाज नहीं है, मुझे माफ कर दे आप लोग सारे, मुझे छुट्टी दे दें।